नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने नेचुरल गार्डन से कुछ शलगम की हार्वेस्टिंग करेंगे और यह शलगम हमने बिल्कुल ही प्राकृतिक तरीके से उगाई हुई हैं। इनके अंदर किसी भी तरह का केमिकल या पेस्टिसाइड का प्रयोग नहीं किया है, बल्कि किचन वेस्ट और फलों के छिलकों की सहायता से उगाई हुई हैं। मल्चिंग का भी बहुत ज़्यादा प्रयोग किया गया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।